जेंटलमैन, माय रिस्पेक्टेड टीचर्स, मैनेजमेंट पीपल एंड बिलेवेड स्टूडेंट ऑफ द नीम्स यूनिवर्सिटी एंड छोटे छोटे मेरे इंटरनेशनल स्कूल के प्यारे बच्चे और भी जो यहाँ सारे लोग बैठे हुए हैं, उन सभी को आज के इस 77वें गणतंत्र दिवस की मैं शुभकामनाएं देता हूं और आप सबको बधाई देता हूं। जस्ट यू रिमेंबर दैट टुडे वी हैव गैदर्ड हियर टू सेलिब्रेट द 77th इंडिपेंडेंस डे ऑफ आवर ग्रेट नेशन। आई एम डिलाइटेड टू एड्रेस यू ऑन दिस मोमेंटस ओकेजन। द डे इज मार्क्ड एज द डे व्हेन वी हैव फ्रीड आवर सेल्फ फ्रॉम द शैकल्स ऑफ कॉलोनियल रूल्स and decided to reshape our destiny. As all of us celebrate the anniversary of that day, we bow to all those men and women who made enormous sacrifices to make it possible for us to live in a free India. They imagined a country where every citizen would have the right to live with dignity, equality and the pursuit of happiness. Since the first tricolor hoisting on the red fort, since then, led by great politicians, leaders, right from the start, India has indeed come a long way. And today, I am proud to say that India has marked as 50th largest economy in the world, and currently India is largest democratic republic in the world. At the same time, my friends, India is the most populous country of the world, having more than 1.4 billion populations. So this is the very important to hearing regarding our population. So everything is something I feel is truly remarkable. As we stand at the threshold of a new era, we must remember that our progress is not only measured in economic terms, but also by the strides we make in education, healthcare, social justice, and environmental sustainability. It is imperative that we continue to strive for an inclusive society where every individual, regardless of their background, can contribute to the benefit from the nation's growth. Much had been sacrificed by our freedom fighters to gain independence. Many lost their lives. They took the laborious and painful task of the independence because they had a vision, an India where no discrimination is made among its people on the basis of caste, religion, ethnicity, others, where equal opportunity is provided to all irrespective of region or gender, where freedom of religion, expression, education is provided to citizens. India is a government of people, for the people and by the people, resting the ultimate power in the hands of people of India. In recent years, we have witnessed significant advantages in various sections. The digital revolution has connected us like never before, transforming the way we communicate, learn, and do business. Our scientific learned endeavors have taken us on new heights, with contribution to space exploration, technical innovation, and medical research. However, these achievements come with the responsibility to ensure that the benefits are accessible to all and that they are used for the greater good. The world has been seeing a new India rising in recent past years, more so after the outbreak of COVID-19. Our responses to pandemic has been appreciated by everyone everywhere. We launched the biggest vaccination drive in human history with vaccines manufactured in our own country by ourselves. Last month, we crossed the 200 crores mark community vaccination coverage in combating the people. Our achievements have been better than those of many developed countries.
For this, we are grateful to our leaders, scientists, doctors, nurses, paramedics, and the staff associated with it. India among the fastest growing major economies in the world. India's startup ecosystem that ranks high in the world. Our environment is another critical aspect that demands our attention. Climate changes pose a significant threat to our planet, and it is our responsibility to adopt sustainable practices and work towards preserving the natural beauty and resources that our country is blessed with. So, our India is progressing in the gateway, and the success of the startups in our country, especially the growing number of unicorns, in a shining sample of our industrial progress, and all credit goes to wonderful policies of the Government of India under able leadership of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji and through our intelligent young brain. This is only the beginning. A series of economical reforms and policy initiatives have been preparing the ground for a long term. Digital India, for example, is creating the bedrock of knowledge economy. The National Education Policy is aimed to planning the future generation for the next stage of industrial revolution, which also recommends in India in great way. You will very feel too happy that the NIMS University is the first university in Rajasthan which has adopted the National Education Policy 2020, and there are only 103 universities in the country, and NIMS University is one of them. The National Education Policy, the National Education Policy will provide youth with full human potential and promoting national development, which are key to economic growth, social justice, and equality, scientific advancement, national integration, and cultural preservation. The policy advocates to create a new system that is aligned with the aspirational goal of 21st century of education, while remaining consistent with India's traditional and value system. With the reformation of National Education Policy, we produce job creators, job seekers. Will not be reforming the country's mindset, so we are creating the job creators. As disciplined and morally upright nation is built by disciplined and morally upright institutions, institutions that respect their fraternal relationship with other institutions. We have specially crafted skill subject for everyone especially. Say for example, in National Education Policy, what we have done, you are a medical student, then you can adopt that is medical subject to be core subject. You have to take a non-core subject, like you can choose a engineering branch, in that you can choose artificial intelligence, data science, machine learning, that will be help a medical science to go advance. Same time, our engineering student may also adopt a non-core subject, that is a maybe emergency medicine or any branch of medicine. Or any student anywhere reading can adopt music, social science, humanities, any branches of this way. So this will make a interdisciplinary changes, number one, and number two, a overall growth of personality of every individual and nation as a whole. We at NIMS University tirelessly working day and night to fight against the nation's challenges and stood along with the government, soldier with soldier. NIMS University is continuously working towards becoming more responsible and therefore giving its people more liberty and equality among them. It is well-known fact that your reputation in society is due to institution, and your institution's reputation in society is because of you. Taking this in mind, NIMS is committed to provide world-class teaching experiences among its students. Therefore, many MOUs have been signed between NIMS universities and universities of abroad, like Canada, Australia, Europe, Russia, US, UK, and Japan. We have signed the MOUs for Australian University, three universities. One is the University of Western Australia,
Budok University and Curtin Universities. We recently signed a MOU with Canadian University, University of Manitoba, University of Agina, like European University of Charles University, Russia, USA, UK and Japan. So NIMS University has, apart from this, NIMS University has taken a crown in the feather by launching the NHBH. NHBH is the first kind of stroke center in the whole India in association with the World Stroke Association and Siemens Healthcare, Germany, which will provide unique treatment for patients with stroke and prevent them from paralysis. This NHBH center has been launched into the NIMS part, which is the NIMS University's city center called as the EVA Hospital, where we established this center. So in the state of art, India's first of its kind cath labs have been installed at NIMS Hospital and NABH as well, providing unique and state of the treatment of the cardiac patient, in which in 5 minutes one can diagnose the treatment of the heart diseases. Institutions that maintain the integrity, discipline and limits of their functioning without compromising on excellence, and that is we are the NIMS. Institutions are always more important than the individuals, and institutions where the stakeholders, remember my friends, the institutions where the stakeholders and members make attempt to live up the office they occupy like a trustee of the people. A nation will be able to prosper and grow only when its people are happy and content. To be happy, we need to have rights, power, equal opportunities, justice, liberty, and fraternity, which we provide in our NIMS. It's therefore, ladies and gentlemen, not only this Guest Holiday, but it's a day when you go to home, you teach your children, your juniors, students, you talk among seniors, to talk to juniors, and they discuss the importance of this Freedom Day. For me, I remember about those four forefathers who fought for independence and they died. And because of that, we are taking a free breath in this blue sky. So always remember and go there when you are free from here, discuss regarding the India's freedom, which was led and we got it under the leadership of our father nation like Mahatma Gandhi ji. Celebrate the Independence Day with nationalism at heart and in your conduct too. Acknowledge the fact that we all are equal, irrespective of our caste, creed, religious, gender, ethnicity, language spoken, or financial status. Instill the same value into our children and our youth. Remember, our youth are the pillars of the India and the one to whom we will be the later handing the nation's legacy. As I told, India is the most populous country in the world, and India is one of the youngest country of the world, having more than 60% youth problem. So my dear youth who are sitting here, you are having now the legacy for our freedom going taking to forward. The youth of our nation are the torchbearer of the future. Their energy, creativity, and aspirations are the driving force that will shape India's destiny. As we celebrate Independence Day, let us reiterate our dedication to providing them with quality education, ample opportunity, and a conducive environment to thrive, as we are doing in the NIMS. Now, you have seen that in nowadays, lot of things are being changing. कहीं कहीं ज़्यादा बहुत बरसात हो रही है, कहीं अकाल पड़ रहा है, कहीं आपने सुना होगा कि स्पेन, इंग्लैंड, अमेरिका जैसे कंट्री में इतनी गर्मी पड़ी कि वहाँ करीब 1500 से 2000 लोग गर्मी की वजह से मारे गए. दैट मीन्स इन्वायरमेंट इज चेंजिंग. अकाल पड़ रहा है जगह जगह, जहाँ अकाल नहीं पड़ता था, जहाँ रेगिस्तान है वहाँ बारिश हो रही है, जहाँ बारिश होनी थी वहाँ बारिश नहीं हो रही है. सो इन्वायरमेंट इज चेंजिंग. What is the reason? Reason is that sustainability of our globe, of hamari duniya ki sustainability kam ho gayi hai. So United Nations ne hamare 17 point bataye is prithvi ko, is earth ko sustainable banane ke liye, aur us 14 point mein se you should be happy that
we have adopted the 10 points. Live up. NIMS University is continuously working towards becoming more responsible and therefore allowing its people more diversity, equality, and among them. And these 10 points are that no poverty, zero hunger, good health and well-being, quality education, gender equality, clean water and sanitation, affordable clean energy, industry, innovation, infrastructure, climate action, and life on land. As you know, the climate crisis is very worsening because of the greenhouse gas emission continuously rising. आपको जान के आश्चर्य होगा कि अभी जो मैंने बताया कि जगह जगह जहां बारिश नहीं होती थी वहां बारिश हो रही है, जहां ठंड पड़ती थी वहां इतनी गर्मी पड़ रही है कि लोग मर रहे हैं, जहाँ की ठंड पड़ती थी वहाँ गर्मी पड़ रही है, जहाँ गर्मी पड़ रही है और बहुत बारिश हो रही है, फ्लड आ रहा है, समुद्र का लेवल पर बहुत बढ़ता जा रहा है और उससे हमारे स्मॉल आइलैंड्स हैं, टापू हैं, वो पानी में दब गए हैं और बहुत सी राजधानियाँ जैसे इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है वो भी पानी में डूबती चली जा रही है। तो दे आर प्लानिंग ए न्यू कैपिटल इंडोनेशिया। सो जगह जगह आप देख रहे हैं ये ऐसा क्यों हो रहा है और इसका कारण मैंने बताया कि पृथ्वी हमारी अर्थ जो है वो सस्टेनेबल नहीं रही है। और ये देखिए कितना इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, अभी ग्लोबली हमारी अर्थ का सिर्फ 1.1 डिग्री टेम्परेचर सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ा है, हमारे अर्थ का 1.1 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ा है ओवरऑल। इतने बढ़ने में ही हमारी पृथ्वी जो है पूरी पृथ्वी अनसस्टेनेबल हो गई है, राइट। एंड अगर ये पॉइंट बढ़ करके 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा तो आप ये समझिए इतनी कैटास्ट्रोफी हो जाएगी कि आप सोच नहीं सकते, यानी 0.5 और बढ़ना है। और अगर यही हाल हमारे रहे जैसे कि हम चल रहे हैं तो WHO का कहना है कि 2030 से 2050 तक कम से कम 250,000 एडिशनल डेथ होंगी बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंजेस। एंड ये डेथ जो होंगी वो माल न्यूट्रिशन, मलेरिया, डायरिया एंड हार्ट स्ट्रेस के अलावा अलग अलग बीमारियों से होंगी जो सिंपल क्लाइमेट चेंजेस से होंगी। तो कैटास्ट्रोफिक एंड द इंटेंसिफाई हीट वेव्स, ड्रॉट, फ्लडिंग एंड वाइल्ड फायर्स हैव बिकम फार टू फ्रीक्वेंट। राइजिंग सी लेवल्स आई टोल्ड यू थ्रेटनिंग हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ पीपल इन कोस्टल कम्युनिटीज। The world is currently facing the largest species extinction even since when dinosaurs were there. Then now we are burdened with 17 million metric tons of pollution every time into our sea, and those are 40 ke andar ye double ho jayega. See how much we are polluted and how much we are getting the things to be done. If will not we intensify our sustainability, will be great problem for us. Now so we are running in 2023, and I told you from 2023 to 2030 and 2050, very very small, in this period if we will not change ourselves, our 0.5 degrees temperature will rise and there will be a catastrophe. Because the main reason of this is carbon dioxide emissions. आपको पता होगा कि डोमेस्टिक फ्लाइट जो होती है 1000 किलोमीटर अगर चलती है तो उसमें 225 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड एमिट करती है पर पैसेंजर। तो कितना हमारा कार्बन एमिशंस हो रहा है ना, भारत में तो बहुत कम प्लेन्स हैं, तो वर्ल्ड वाइज ये देखिए कितना हमारा कार्बन एमिशन बढ़ रहा है। तो इससे पोल्यूशन बढ़ रहा है और वर्ल्ड हमारा अनसस्टेनेबल हो रहा है। तो हमको क्या करना है, हमको इसके लिए सस्टेनेबल वर्ल्ड बनाना है। इसके लिए हमको इम्प्लीमेंटिंग एफिशिएंट वेस्ट सिस्टम मैनेजमेंट करना है, लाइक रिसाइकलिंग एंड द कंपोस्टिंग अवर प्रोग्राम्स,
can signify reduce the amount of waste sent to the landfills which emit greenhouses. Public transport system को बड़ा अच्छा बनाना है, हमको public transport use करने हैं. अगर आप नियम single vehicle से चलेंगे तो हर गाड़ी कार्बन emits emulsion करती है, कार्बन emit करती है. तो अगर सारे लोग joint होकर चलेंगे या public transport use करेंगे तो कार्बन emission कम होगा. उसी तरह अगर हम लोग साइकिल से चलें, पैदल चलें, तो हमारा कार्बन एमिशन काफ़ी कम होगा. आप देखिए कि इसीलिए NIMS has adopted the vehicle free campus and we are promoting our student, they must ride on bicycle and so they can go from one corner to another corner. So this way we will be doing a small impact. हमारे दुनिया की कार्बन एमिशन को कम करने के लिए NIMS का ये पहल है. इसके लिए मैं आप सबको धन्यवाद दूंगा कि आप सब लोग साइकिल से चलिए या पैदल चलिए. अब मैं देखिए कुछ आपको ऐसी बातें बताऊंगा वर्ल्ड वाइड जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं. और जैसा कि आपने एक बात तरफ सुना कि सस्टेनेबिलिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है जहां हमको लड़ना है, दूसरी तरफ हमारे देश की या हमारी खुद की कंट्री की बहुत सी समस्याएं हैं, उसको हम दूर कैसे करें. तो इन सब को करने के लिए मैं एग्जाम्पल दूंगा डेनमार्क कंट्री का. 1973 में क्या हुआ, जो ओपेक होता है, ओपेक इज ए ग्रुप ऑफ कंट्रीज विच आर ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज, इन्होंने पूरे यूरोप के ऊपर और यूएस के ऊपर अपने ऑयल का सस्ते ऑयल देने का जो पर एम्बार्गो लगा दिया, रोक लगा दी. इससे क्या हुआ कि डेनमार्क जैसे छोटे कंट्रीज में के अंदर तहलका मच गया. अब क्या किया जाए, सोचने की बात है. देखिए उन्होंने कहा ठीक है, हमको अगर पेट्रोल नहीं मिल रहा है या महंगा, बहुत महंगा हो गया है हमारा, उनके पास ज़्यादा चीज़ें नहीं थी, उन्होंने अपनी गैस का प्रोडक्शन शुरू किया. और साथ साथ बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है जो अपने सारे बच्चों के लिए इम्पॉर्टेंट है, सारे बच्चे डेनमार्क के जितने यंगस्टर थे, सारे बच्चे और जितने पीपल थे, अपने अपने गैरेजेस में बैठ गए और ये ध्यान करने लगे कि उनके यहाँ चीज़ क्या है. उनके पास सबसे ज़्यादा चीज़ थी विंड, क्योंकि वहाँ पे समुद्री एरिया है, हवा बहुत तेज़ चलती है. तो उन्होंने ये सोचा, आप जानते हैं कि पंखा चलता है तो बिजली पंखे को घुमाती है, पंखे के फैन को हवा मिलती है. अगर आज तो प्रूव हो चुका है, अगर हम ये पंखे को घुमाएं कैसे भी तो उससे बिजली पैदा होती है. ये कंसेप्ट तब पैदा हुआ और उन्होंने जो है विंड मिल्स बनाना शुरू कर दिए. तो आज ये देखा जाए कि 1950 से 1960 जितना 10 साल निकला, इसमें इन्होंने बहुत बहुत अच्छी प्रोग्रेस करी और उस कंट्री ने बनाते बनाते आज 2080 तक क्या किया है, इतने विंड मिल्स लगाए हैं कि उनकी 60% एनर्जी विंड से पैदा होती है. इससे सीख हमें ये मिलनी चाहिए कि उनके पास विंड थी, उन्हें विंड को अपना पायनियर बनाया, एग्जांपल सेट किया वर्ल्ड वाइड. हमारे पास सनलाइट है, हम सनलाइट का उपयोग करें जैसा कि हमारे देश कर रहा है, हमारे भारतवर्ष की गवर्नमेंट कर रही है. हमें जगह जगह अपनी रूफ टॉप पर जगह जगह हमें सोलर प्लांट लगाने चाहिए, जिससे हम अपनी दुनिया को, अपने हिंदुस्तान को सस्टेनेबल करें और ऐसी एनर्जी जो पेट्रोल या डीजल के अलावा आती है उसका उपयोग करें. अब मैं आपको दो तीन और ऐसे एग्जांपल दूंगा कि मेरा जो मेन स्पीच का आप दो ही समय कुछ समय लेना चाहता हूं. एक मैंने क्या दिया कि हमारे बच्चों को सिखाना चाहता हूं कि अपनी समस्याओं को निपटने के लिए क्या रास्ता करें. डेनमार्क ने किया और सफल हुआ, एक तरफ उसने अपनी कंट्री को सस्टेनेबल बनाया और दूसरी तरफ रिसर्च करके विंड मिल पैदा कर दिए. दूसरा एग्जाम्पल है कि आज एक 1810 की बात है, 1810 की बात है, शिकागो शहर का नाम सबने सुना होगा, अमेरिका का बहुत डेवलप जाना माना शहर है. और उस शहर में अगर हम बहुत पुरानी जाएं 1810 में, उस ज़माने में जो हाउस होते थे, ठंड बहुत पड़ती थी, 1810 में जो हाउस होते थे वो आस बिल्कुल पास पास सटे सटे बनते थे और वुड के बनते थे. तो वो वुड के बने होते थे तो मतलब माइल्स और माइल्स हाउस आर गेट टुगेदर. वुड के इसलिए बनाते थे कि ठंडक जो है वो आपस में गर्मी उनको मिलती रहे और आपस में उनकी बीच की दूरी नहीं होगी तो कम ऑयल से अपने को ज़्यादा गर्म रख सकते होंगे, इसलिए वुड के बनाते थे. उस विक्टोरियन ज़माने के अंदर फायर बुझाने का सिस्टम नहीं था. तो 1810 में क्या हुआ कि ऐसी कहानी बताई जाती है जो फैक्ट है, लेकिन आग कैसे लगी किसी को पता नहीं है, पर ऐसा बताते हैं
कि कोई चोर अपनी लालटेन लेकर के, उस समय इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती थी, लालटेन लेकर के किसी घर में चोरी करने गया, वो फायर के मकान थे, वुड के मकान थे, उसकी लालटेन गिर गई और उससे तेल भी निकला, मिट्टी का तेल निकला, और उससे जो है कुछ हाँ हीट पैदा हो रही होगी घर के अंदर, उससे आग लग गई। जैसा कि मैंने बताया कि दे आर दी विक्टोरियन हाउसेस मेड फ्रॉम वुड, तो आग आपस में मकान को लेते ले चलती चली गई और होते हुए 73 माइल्स तक जो उनकी पूरा एरिया था वो सब के सब उनका जल के राख हो गया। उसके बाद दो बातें याद आती हैं यहाँ पे। पहली बात तो मैं कहना चाहूँगा, उसके जलने के बाद वहाँ के लोगों ने डिसाइड किया कि अब हम लोग, हमारा शिकागो जो ओल्ड विक्टोरियन शिकागो था वो जल के ख़त्म हो गया, हमें एक नया शिकागो बनाना है। उस नया शिकागो जिसमें हमको आग बुझाने के स्प्रिंकल्स भी होंगे, हमारे साधन भी होंगे, हमारा फायर फाइटिंग भी होगा। और उन्होंने 2 डिकेड्स के अंदर ऐसा काम किया, यूस की जनता ने किया, सबने मिल के किया, वहाँ के बच्चों ने किया, वहाँ की प्रजा ने किया कि आज आप देखते हैं ग्रेट शिकागो बन के आ गया, जिसमें कि हर चीज़ सुविधा के साधन मौजूद हैं। एक तो कहानी ये हुई कि उस नेशंस के बच्चों ने मिल के कोई और लोगों ने मिल के उसको 20 ईयर्स के अंदर एक ग्रेट सिटी बना दिया। और दूसरा एग्जाम्पल क्या देने जा रहा हूँ वो हुआ, जब ये 1810 की घटना हो चुकी तो फिर क्या हुआ कि ये बड़ी 2014 में क्या हुआ कि लेसाको नाम के एक क्रिएटिव थे, डायरेक्टर थे, जो शिकागो थिएटर कंपनी के लेसाको, 2014 में उन्होंने उस घटना को रिपीट करना चाहा एक आर्ट के जरिए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात बच्चों सुनने के लिए आपको, शिकागो रिवर के किनारे वैसे ही विक्टोरियन हाउस बनाए गए आर्टिफिशियल्स लकड़ी के, और उसको देखने के लिए 30,000 लोग इकट्ठा हुए कि वो जानना चाहते थे कि 1810 में हमारे पुराने इंसेस्टर्स को क्या हुआ। वो एक थिएटर के काम कर रहा था, और उसके बाद चूंकि 30,000 लोग इकट्ठे थे, वहाँ का मेयर भी था, वहाँ गवर्नर भी था, तो लेसाको जो क्रिएटिव डायरेक्टर थे शिकागो थिएटर कंपनी के, उन्होंने पूरे साधन किए थे, अपनी वॉकी टॉकी से बात कर रहे थे, हर आदमी अलर्ट रहे, सबको गाइड कर रहे थे, कौन कहाँ भागेगा आग लग गई तो या फैल गई तो, हमारे स्प्रिंकल कैसे चलेंगे, सब कुछ कैसे चलेंगे, कौन कहाँ से निकलेगा, लॉट ऑफ फोर्स अपॉइंट की गई, कौन किसको कैसे रेस्क्यू करेगा, सब कुछ कर दिया गया, एवरीथिंग वर राइट। फिर जब फंक्शन शुरू हुआ तो लेसाको टोल्ड कि इग्निट द फायर, मतलब फायर को जलाइए, 1, 2, 3 फायर सिस्टम नहीं चला, और कई बार करने के बाद भी फायर सिस्टम नहीं चला, दैट वाज द मोस्ट, दैट इज कॉल वो फेलियर सिस्टम हो गया, तो दैट इज कॉल द फियास्को ऑफ द शिकागो रिवर। मैं कहना क्या चाहता हूँ कि आप लोग कोई काम करते हैं तो सारी चीज़ें देख लेते हैं कि यहाँ से कौन जाएगा, कैसे पढ़ेंगे, कैसे पास होंगे, सब कुछ चीज़ देखना है, लेकिन कहीं कहीं भूल जाते हैं कि जिस चीज़ से ये इग्निट होगा शायद उसको किसी ने कई बार चेक नहीं किया, इसलिए वो शिकागो का जो रिवर सीन था 2014 का वो बिल्कुल फियास्को हो गया और उसकी कहानी ख़त्म हो गई। तो दो बातें हुई, एक बार तो शिकागो कैसे बना, मेरे बच्चों सीखो, और जब आप पढ़ाई करते हो तो अपनी चीज़ को टारगेट पाने के लिए आपको हर चीज़ देखनी है, लेफ्ट जाएं, राइट जाएं, अप जाएं, डाउन जाएं, कि कहीं से हमारी कोई चीज़ ख़त्म नहीं हो जाए, फ्यूज़ नहीं हो जाए, जिससे हम असफल रह जाएं। दूसरा एक एग्जांपल मैं देता हूं, आप लोगों ने हिथ्रो एयरपोर्ट का नाम सुना होगा, बहुत से लोग यूके में यहाँ रहे हुए हैं, पंकज जी बैठे हुए हैं, तो हिथ्रो एयरपोर्ट जो है विश्व का सबसे व्यस्ततम एयरपोर्ट है, मतलब वहाँ पे दो जो हवाई दौड़ने की जो एयर पट्टी होती है वो दो पट्टियाँ थीं, लेकिन इतना छोटा पड़ता था कि उनको लगा कि हम तीसरी पट्टी बनाएं, तो उसके लिए इन्होंने टर्मिनल 5 ब्रिटिश एयरवे अथॉरिटी से ने कहा कि हमें एक टर्मिनल 5 बनाना है। अब ऑर्डर ये दिया गया कि टर्मिनल 5 जब बनेगा तो जो हमारी एयर पट्टियाँ जिन पर रोज हर फ्यू सेकेंड में जहाज उड़ता है और लैंड करता है, उसका लैंडिंग और उड़ना नहीं रुकेगा, और ऐसा सिस्टम किया जाए कि टर्मिनल 5 बन के भी तैयार हो जाए, उसकी डेडलाइन तैयार हो जाए और ब्रिटिश एयरवे वहाँ से फ्लाई कर जाए। अब ये बड़ा डिफिकल्ट काम था कि भाई आप सारी तो एयरप्लेन चल रहे हैं, उड़ रहे हैं, वहाँ उसी जगह एक नया टर्मिनल बना रहे हैं, वो भी ह्यूज टर्मिनल बहुत बड़ा बना रहे हैं,
और आप जानते हैं कि आप किसी भी टर्मिनल को आप बनाते हैं, ये आप सबने अपने अपने एयरपोर्ट्स में ट्रेवल किया है, तो एयरपोर्ट बिल्डिंग में क्या होता है, लगेज हैंडलिंग है, पैसेंजर अब गो जा रहे हैं, आ रहे हैं, एयरक्राफ्ट लैंड कर रहे हैं, टेक ऑफ कर रहे हैं, कितना कोऑर्डिनेशन होता है आपने सोचा होगा। तो मैनी ईयर्स ऑफ प्लानिंग के बाद मार्च 30, 2008 में ब्रिटिश ये किया गया कि मार्च 30, 2008 के सुबह 4 बजे ये डेडलाइन थी उस समय कि फर्स्ट एयर ब्रिटिश एयरवे वहाँ से फ्लाई करेगी। अब इसके लिए उन्होंने ये 5 साल पहले शुरू किया गया था, इसके लिए उन्होंने क्या किया, फर्म प्लानिंग करी। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, किसी भी टारगेट को पाने के लिए हमें फर्म प्लानिंग करनी पड़ेगी। हमारे घोष साहब बैठे देख रहे हैं इनको, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमारे शहर में हमारे निम्स के अंदर थोड़ी बिजली कमी पड़ रही है, तो घोष साहब इसको देखें, फर्म प्लानिंग जिसमें मेरा भी हाथ है, मेरी भी कमी है। सेकेंड, डिजिटल सिमुलेशन देखा गया कैसे उड़ेंगे, कैसे क्या करेंगे, डिजिटल सिमुलेशन किए गए। और वेरी इंपॉर्टेंट बात, ऑल अबाउट पीपुल, ऑल आर टीम, ये वर्ड यूज किया गया, ऑल आर टीम, ये वर्ड दिया गया T5 के लिए। थाउजेंड ऑफ पीपुल इसमें काम करने लगे, एंड गोल्डस्टीन होम एंड अदर एग्जीक्यूटिव वगैरह काम कर रहे थे। रिचार्ड हार्पर जो था वो सारे लेबर्स का इंचार्ज था। अब एक रिपोर्ट बनता है, उसमें इंजीनियर्स भी आते हैं, एडवोकेट्स भी आते हैं, कहीं कोई झगड़ा भी हो जाए ऐसे एडवोकेट्स भी होते हैं, विभिन्न प्रकार की कंपनियां आती हैं, विभिन्न प्रकार के डिजिटल लोग आते हैं, सब मिलके काम कर रहे थे। तो उन सबको जोड़ना, सब लोग जब आए काम करना शुरू किया, तो जो एडवोकेट्स आए अपने काले कोट में आए, जो बाकी लोग आए अपनी विभिन्न ड्रेस में आए, डिजिटल के लोग आए अपनी विभिन्न ड्रेस में आए, तो उसने सबसे पहले कहा कि दे आर डिफरेंट पीपल इन डिफरेंट डेज, नाउ यू हैव टू थॉट दैट यू हैव टू वर्क फॉर T5। एंड जगह जगह तो उन्होंने कहा एक ड्रेस की जाए सबकी, और सबके लिए बोला गया वी आर वर्किंग फॉर नॉट एनी स्पेसिफिक फर्म, वी आर वर्किंग फॉर T5। और जगह जगह पोस्टर लगाए गए, उस पर लिखा गया आई गेट इट, आई वर्क फॉर T5। और देखिए उसके बाद दूसरे पोस्टर लगाए गए, यू विल प्राउड टू से दैट आई हैव बिल्ड द T5। तो आप ये मैंने इसलिए कहना चाहता हूँ कि होता रहा तो शर्ट जैकेट जितने भी थे हर जगह उनका जो पहनते थे, उनके जो हैट होते, सब पे लोगो लगा रहता था वी आर वर्किंग फॉर T5। और जब वो बाहर जाते थे छुट्टी होने के बाद शाम को, तो अपने बार में जा रहे हैं, कहीं रेस्टोरेंट में जा रहे हैं, तो वही शर्ट पहन के जाते थे, उनके अंदर लोगो लगा होता था। तो मैं कहना जानता हूँ कि मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप निम्स में पढ़ रहे हैं तो आपके पास निम्स का हमेशा लोगो होना चाहिए। आपको सोचना चाहिए, वरना चाहिए जितने भी हमारे एम्प्लॉयज़ हैं कि वी आर वर्किंग, वी आर डूइंग फॉर निम्स। और देखिए उसका असर क्या हुआ कि 28 मार्च 2008 टारगेट शुरू किया गया था, उसको शुरू करने का ब्रिटिश फ्लाई का एक दिन पहले मार्च 27, 2008 को सुबह 4 बजे टर्मिनल 5 से फर्स्ट ब्रिटिश एयरवे फ्लाई कर गई। क्रेडिट गोस्ट की उन्होंने क्या वचन दिया कि वी आर वर्किंग फॉर वन थिंग। सो आज यहाँ हमारे बहुत से बच्चे, बहुत से टीचर्स विभिन्न प्रांतों से विभिन्न लोगों की पढ़ाई करके आए हुए हैं, लेकिन सबका एम क्या होना चाहिए, वी आर निम्स। इस थॉट को देख के वो T5 जो है सब काम होते होते सफल हो गया। अब एक आपको दूसरी मैं बात बताने जा रहा हूं, मैं यहां किसी को क्रिटिसाइज करने नहीं जा रहा हूं, पर जो सही बात बताने जा रहा हूं कि 2000 में जापान की एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने अप्रोच किया, फाइनली सुप्रीम नहीं 2005 में जापान ने सोचा कि हमें एक ऐसा बनाना है न्यूक्लियर पावर जो है हमारे, उसका नाम रखा गया मंजू प्रोजेक्ट। मंजू मीन्स होता है विजडम, तो ऐसा नाम क्यों रखा गया, उन्होंने कहा ऐसा न्यूक्लियर प्लांट तो एक तरफ तो हमारी न्यूक्लियर एनर्जी से बिजली पैदा करे, और दूसरा उसका जो बाई प्रोडक्ट हो वो हमारे न्यूक्लियर के काम आने वाली चीज़ों में काम आए। ऐसा प्रोजेक्ट शुरू किया गया, और ये प्रोजेक्ट शुरू किया 1983 में, कंस्ट्रक्शन स्टार्टेड 1986। लेकिन क्या हुआ, न्यूक्लियर प्लांट बनने बहुत समय लगता है, 1995 में क्या हुआ, वो शट डाउन हो गया किसी कारण से, बंद हो गया। फिर बड़ा वहाँ पॉलिटिकल हंगामा मच गया कि भाई ये बंद हो गया, क्या करें। उसके बाद प्लांट जब बंद हो गया तो फाइनली
2000 में क्या हुआ, जापान एटॉमिक एजेंसी ने कहा, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और 2005 में उनको दोबारा स्टार्ट करने की परमिशन मिल गई। ऑपरेशन शेड्यूल्ड एंड बिगिन 2008 अगेन बट डिलेड अंटिल 2010। इन मई 13 में अगेन उसमें मेंटेनेंस फ्लॉ आ गया और डेट वॉज अगेन हॉल्टेड हो गया। इस समय तक जापानी गवर्नमेंट 12 बिलियन डॉलर्स खर्च कर चुकी थी। उसी में एक फुकुशिमा का न्यूक्लियर इंसिडेंट हो गया, तो फिर अल्टीमेट डिसाइड किया गया कि हमको अब इस प्रोजेक्ट पर नहीं जाना है। तो इतना प्रोजेक्ट करने के बाद भी वो प्रोजेक्ट जापान ने अपना बंद कर दिया। तब मैं आपसे कहना ये चाहता हूँ कि किसी भी जो काम है उसको करने के लिए 11-12 पॉइंट्स पैदा होते हैं। सबसे पहला पॉइंट होता है ह्यूरिस्टिक अप्रोच। ह्यूरिस्टिक अप्रोच वो होती है कि आप छोटा सा काम करिए और उससे खुशी पैदा करिए। ये हमारे बच्चों के लिए, अगर कोई आप इन्वेंशन करते हैं, कोई चीज़ पैदा करते हैं, तो उसको ह्यूरिस्टिक अप्रोच होनी चाहिए कि हम करें और खुश हैं। उसके बाद होता है फेनोसिस। इसका मतलब होता है उसमें बार बार हम उसको इंक्लाइन करें, उसको बार बार स्मार्ट बनाएं। देन होता है एक आपको काम करने के लिए आपके पास मास्टर बिल्डर होना चाहिए। अगर किसी कारण से आपके पास मास्टर बिल्डर नहीं है तो आप गेट ए टीम, अपनी खुद की टीम बनाएं। देन कोई काम कर रहे हो तो पूछें व्हाई वी आर डूइंग एंड हाउ वी आर डूइंग। देन बिल्ड विद ईगो का मतलब उदाहरण क्या हुआ, 335 बनाया गया, एक लीगो बनाइए, अपना एम बनाइए, हमारा एम क्या है, निम्स, उससे जुड़ना है, या आपका कोई टारगेट है, रिसर्च करनी है तो हमारा टारगेट वो है, उससे जुड़िए। देन सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग है कि हम लोग जल्दीबाजी में काम शुरू कर देते हैं, तो किसी काम में सफल होने के लिए क्या करना चाहिए, वी शुड थिंक स्लो बट एक्ट फास्टर। जैसे ब्रिटिश एयरपोर्ट ने क्या किया, बहुत दिन लिए, थिंक स्लो किया, लॉट ऑफ सिमुलेशन किया, देन एक्ट फास्ट किया। तो हमें काम में पहले थिंक स्लो एंड एक्ट फास्ट करना चाहिए। देन टेक आउटसाइड व्यूज। इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसे जो काम इससे लगभग मिलते जुलते जो काम दुनिया में हो चुके हैं उनका रिव्यू लेना चाहिए और उनसे निकालना चाहिए कि हम क्या गलतियां कर सकते हैं। देन वॉच और डाउनसाइड। जैसा उसमें क्या हुआ था, शिकागो फायर में क्या हुआ, वॉच और डाउनसाइड कि कहाँ कहाँ हमारी फॉल्ट हो सकती है। जो मेजर फॉल्ट था कि आग ही नहीं जली, उसको वॉच करना चाहिए। देन से नो, कोई बात ऐसी चीज लग रही है, बहुत आप उसमें अड़ रहे हैं, आप फंस रहे हैं, देन से नो टू डैट थिंग एंड गो अवे। देन सबसे इम्पॉर्टेंट बात है मेक फ्रेंड्स एंड कीप देम फ्रेंडली। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अपने दोस्त बनाइए, उनका हमेशा साथ रखिए, वो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में काम आते हैं। एंड दैट क्लाइमेट मिटिगेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, जिसके पहले बात की, सस्टेनेबिलिटी ऑफ द वर्ल्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट। देन व्हाट इज द बिगेस्ट रिस्क इन यू, सबसे बड़ी रिस्क आप में क्या है, इसको आप पता पाड़िए। इसके साथ इन बातों को बताते हुए आई एम जस्ट गिविंग माई थैंक्स टू एवरीबडी। एंड देन लेडीज एंड जेंटलमैन, I conclude my speech on Independence Day, wishing you all once again a very happy Independence Day and hoping that you will achieve the goals of development and prosperity together. Jai Hind, Jai Bharat, and we should work together, and in the NIMS we should work like a T5 development. I hope aap jagah jagah NIMS mein jo board dekhte hain, NIMS transforming 2024 2025 isi lagaye gaye hain. We are following the idea of the development of the T5. Thank you very much.